नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे बेनाडिल सिरप के बारे में। बेनाडिल सिरप एक खांसी की दवा है। यह सूखी खांसी, एलर्जी वाली खांसी, गले में खराश में राहत देती है। यह बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है। इसे डॉक्टर की सलाह से ही ली जाती है। बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से ज़रूर सलाह करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं और जो भी कमेंट हो ज़रूर करें।